हेलो वीवर्स, वेलकम टू माय चैनल्स। वीवर्स, आज मैं आपके लिए कप स्लीव डिज़ाइन लेकर आई हूँ जो कि अभी बहुत पॉपुलर और ट्रेंड में है और फैशन में इन है। स्पेशली गर्ल्स को इस तरह के डिज़ाइन बहुत पसंद आते हैं। तो अगर आप इस तरह के डिज़ाइन ट्राई करना चाहती हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो से आइडियाज़ लेकर आप इस तरह के डिज़ाइन अपने लिए बनवा सकती हैं। मैंने इसमें बहुत सारे आइडियाज़ दिए हैं, बहुत खूबसूरत डिज़ाइन दिखाए हैं जो कि अभी बहुत पॉपुलर हैं और देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मैं ऐसी और भी बहुत अच्छी और मालूमात वाली वीडियो लेकर आपके लिए आती रहूँगी। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगी। थैंक यू।